फैक्ट नंबर 5, क्या आप जानते हैं इस दुनिया में सबसे ज्यादा खतरनाक कीड़े मकोड़े रेगिस्तानी टिड्डे होते हैं। इनका बड़ा सा झुंड एक दिन में 20,000 टन अनाज और पौधों का सफाया कर सकता है। फैक्ट नंबर 4, अगर मगरमच्छ के जबड़ों से किसी को छुड़ाना हो तो मगरमच्छ की आंखों को दबाए जिससे वो शिकार को छोड़ देगा। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं एक हंस के शरीर पे 25,000 से भी ज्यादा पंख होते हैं। फैक्ट नंबर 2, आपने शेर की दहाड़ तो सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं एक शुतुरमुर्ग शेर से भी तेज आवाज में दहाड़ सकता है। हालांकि ये आवाज सिर्फ नर शुतुरमुर्ग ही निकाल सकते हैं। फैक्ट नंबर 1, आपको शायद ही पता होगा स्टारफिश मछली के पास 8 आंखें होती है जो उसके शरीर के कोनों पर होती है।